बहुत समय पहले की बात है। एक जंगल में घमंडी मोर रहता था। वो जंगल में रहने वाले सभी पक्षियों को कुछ नहीं समझता था। एक दिन अचानक जंगल में बहुत तेज बारिश होने लगा। ये देखकर मोर बहुत खुश हो गया और नाचने गाने लगा और नाचते हुए तोते के पास पहुंचा। अरे तोते, देखो कितना सुहाना और रंगीन मौसम हो गया है। क्या तुम मेरे साथ इस सुहाने मौसम में नाचोगे? तुम्हें पता है कि मुझे नाचना नहीं आता। तुम ही नाचो इस बारिश में। हाँ हाँ, जानता हूँ, पर फिर भी सोचा पूछ लूँ। अच्छा तोते, मुझे कुछ काम है, मैं चलता हूँ। तोते का मजाक उड़ाने के बाद घमंडी मोर कावे के पास जाता है। कावा भाई, जरा बाहर तो आओ। देखो कितना अच्छा और सुहाना मौसम है। आओ मेरे साथ नाचो गाओ। मुझे मालूम है कि तुम ये हमसे जानबूझकर पूछ रहे हो, क्योंकि तुम हमें दिखा सको कि हम बहुत अच्छा नाचते हैं और हमारा हंसी उड़ा सको। चलो भागो यहाँ से, हमें भोजन के लिए जाना है। हाँ हाँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है कि इस पूरे जंगल में केवल मैं ही नाच सकता हूँ और कोई नहीं नाच सकता। फिर मोर वहां से चला जाता है। थोड़ी दूर चलने के बाद उसे एक सारस दिखाई देता है। उसे देखकर घमंडी मोर के दिमाग में खुराफात आइडिया आता है और वह तुरंत सारस के पास जाता है। क्यों सारस भाई, तुम तो इस जंगल के नहीं लगते हो। हाँ, मैं इस जंगल का नहीं हूँ। मैं उड़ते हुए अपने जंगल जा रहा था, तो मुझे थोड़ा थकान हो गया, तो मैं आराम के लिए यहाँ रुक गया। हाँ हाँ, आराम कर लो। वैसे भी तुम बहुत जल्दी थक जाते होगे। हर कोई मेरी तरह थोड़ी होता है, जो दिन भर नाचने के बाद भी नहीं थकता और नाचता रहता है। अरे मोर भाई, मैं बहुत थका हुआ हूँ, मुझे आराम करने दो। तुम जाओ नाचो। अरे रे रे रे, मैं समझ गया। कहीं मैं तुमको नाचने के लिए कहा और तुम नहीं नाच पाए तो तुम्हारा बेइज्जती हो जाएगा। मोर की यह बेतुकी बात सुनकर सारस को बहुत तेज गुस्सा आता है और मोर को अपनी तरह उड़ने का चैलेंज देता है। तुम्हें अपने नाचने पर इतना घमंड है, तो मैं तुमको अपने साथ उड़ने का चैलेंज देता हूँ। अगर तुम मेरे साथ ऊपर उड़ सकते हो तो मैं भी तुम्हारे साथ नाचूंगा। सारस घमंडी मोर को उड़ने का चैलेंज देकर आसमान में उड़ने लगता है। तब मोर भी उड़ता है, पर मोर थोड़ा उड़कर जमीन पर आ जाता है। मोर को नीचे देखकर सारस भी नीचे आ जाता है। क्या हुआ दोस्त, तुम तो मेरी तरह उड़ नहीं पाए। तुम तो इस जंगल के सबसे मनमोहक और सुंदर पक्षी हो। तुम्हारे पंख तो चमकीले और रंग बिरंगे हैं, फिर क्यों नहीं उड़ पाए? मैं तुम्हारा सबक समझ गया सारस भाई। मैं अपने घमंड के आगे जंगल के किसी भी पक्षी और जानवर को नहीं समझता था। चलो, तुम्हें अपनी गलती समझ में तो आई, पर एक बात का ध्यान रखना, हर एक पक्षी का गुण अलग अलग होता है। ये जरूरी नहीं है कि जो गुण तुम में हो वही गुण दूसरे में हो, और अपने गुण पर कभी घमंड नहीं करना चाहिए। हेलो दोस्तों, हमें इस कहानी से ये सबक मिलती है कि हमें अपने गुणों पर कभी भी घमंड नहीं करना चाहिए।